आज हम सीखेंगे, आज हम टेक्निकल नॉलेज लेंगे हाइब्रिड कार के बारे में। दोस्तों, BS6 आने के बाद बहुत सारे टेक्नोलॉजिकल चेंजेस ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में हुई है। वो गेम चेंजर है। जैसे कि हम देखते हैं कि LNG, CNG, EV के बाद जो आया है वो है हाइब्रिड कार। जी हाँ दोस्तों, हाइब्रिड कार जब हम बोलते हैं तो हमारे नज़र के सामने आते हैं रोड पर चलने वाली टोयोटा की इनोवा तथा होंडा सिटी कार। तो ये सारे 2024 में ये हाइब्रिड कार्स आए, उसके बारे में आज हम जानेंगे। तो दोस्तों, हाइब्रिड कार क्या होता है, इसके बारे में जानने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इमिशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इमिशन कंट्रोल करने के नॉर्म के अनुसार और कार में लाइट व्हीकल वेट होना चाहिए, माइलेज भी अच्छा चाहिए। इसके लिए EV बहुत ही अच्छा टेक्नोलॉजी आया है। EV में हाइब्रिड कार। जी हाँ दोस्तों, इसमें क्या होता है हम जानेंगे। जैसे कि हाइब्रिड कार में होता क्या है, फ्रंट में इंटरनल कंबशन पेट्रोल इंजन रहता है और पीछे की तरफ बैटरी इलेक्ट्रिकल ऑपरेटेड रियर एक्सल रहता है। तो मतलब इसमें फ्रंट में रहता है इंटरनल कंबशन इंजन जो पेट्रोल होता है, तथा रियर एक्सल पे क्या होता है, इसमें होता है ये इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड रियर व्हील होते हैं। मतलब ये एक तरह का EV भी है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल भी है तथा इंटरनल कंबशन पेट्रोल इंजन भी है। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन है, उसको कहते हैं हाइब्रिड। मतलब इसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल भी है और ये पेट्रोल इंजन भी है। तो दोनों इसमें सिस्टम दिया गया है। इसमें 3 टाइप्स आते हैं। पहला आता है माइल्ड हाइब्रिड, दूसरा आता है फुल्ली हाइब्रिड और तीसरा आता है प्लग्ड इन हाइब्रिड। तो इसके बारे में आज हम जानेंगे। तो ये चलता कैसे है। तो सबसे पहले इसमें इसके फ्रंट में इंजन दिया जाता है, वो पेट्रोल ऑपरेटेड इंजन रहता है। और जो पेट्रोल इंजन है वो अच्छा खासा 20-21 का माइलेज देता है। पेट्रोल का छोटा इंजन दिया जाता है और ये इंजन पे जिस तरह अल्टरनेटर बैटरी चार्ज करते हैं वैसा एक मोटर दिया जाता है, बड़ा अल्टरनेटर काइंड ऑफ एक इक्विपमेंट दिया जाता है जो क्या करता है, इंजन से चलने वाला जो पावर है उससे पीछे के बाजू में लगाई गई लिथियम आयन बैटरी को चार्ज करता है। जैसा कि हम देखते हैं जब इंजन चालू होता है तो व्हील्स भी चलते हैं। जैसे कि हम जब ब्रेकिंग करते हैं, ब्रेकिंग के समय क्या होता है, जब हमने गाड़ी का ब्रेक लगा दिया तो इंजन भी चालू रहता है लेकिन उसका ड्राइव नहीं रहता। तो उसमें से इंजन में जो चलने वाली जो पावर है जिससे पीछे दिए गई बैटरी चार्ज की जाती है, जिसका यूज बैटरी चार्जिंग पे रहता है। तो ये जो बैटरी चार्जिंग है, इंजन चलते चलते बैटरी भी चार्ज होती है। तो इसे कहते हैं हम माइल्ड हाइब्रिड। फुल्ली हाइब्रिड क्या है, फुल्ली हाइब्रिड मतलब क्या, इसमें टोटली मतलब जो आपके पास एक ऑप्शन दिया जाता है कि जब बैटरी चार्ज होना होता है, पीछे की बैटरी चार्ज होनी होती है, तब आपका पेट्रोल पे इंजन चलता है। जब पेट्रोल पे इंजन चलता है, बैटरी चार्ज होती है, तो आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आपको जो ड्राइव लेना है वो आप फ्रंट व्हील पे पेट्रोल इंजन से ले सकते हो, या उधर आपको एक ऑप्शन दिया जाता है, या आपको ड्राइव लेना है तो आप पीछे के जो एक्सल है वो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड है तो आप इलेक्ट्रिकल पे भी चला सकते हैं, या आपको ये ऑप्शन है कि आप दोनों ऑप्शन पे चला सकते हैं। मतलब आगे का फ्रंट व्हील है वो पेट्रोल इंजन पे चलेगा और पीछे का जो व्हील है वो इलेक्ट्रिकली चलेगा। मतलब क्या, आपको दोनों ड्राइव से आपको मोबिलिटी मिलेगी, आपको ड्राइव मिलेगी। इससे क्या फायदा होगा, आपका माइलेज बढ़ेगा तथा आपको पावर मिलेगी और इमिशन जो है वो बहुत कम होगा। और अभी हम बात करते हैं फुल्ली प्लग्ड इन हाइब्रिड। इसमें क्या होता है, इसमें पीछे की तरफ बैटरी दिया जाता है, ये टोटली EV है और आगे एक छोटा सा पेट्रोल इंजन है। तो इससे क्या होता है कि ये जो बैटरी है ना, ये चार्ज करने के लिए एक चार्जर भी दिया जाता है। जैसा कि EV में बैटरी चार्ज होती है एक्सटर्नल चार्जर द्वारा, तथा ये बैटरी चार्ज करने के लिए इंजन से भी चार्ज होता है। तो दिस इज कॉल्ड फुल्ली हाइब्रिड व्हीकल। तो जैसा कि हम देखते हैं रोड पे कि टोयोटा इनोवा हाई क्रॉस, टोयोटा अर्बन क्रूजर हाई राइडर, मारुति सुजुकी का इन्विक्टो भी फॉर्म में है, तथा टोयोटा वेलफेयर, मेबैच S क्लास, मर्सिडीज C क्लास, BMW XM, वोल्वो XC60, S90 तथा होंडा सिटी, ये सारे गाड़ियों में आपको ये जो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी है वो दिख रही है। आने वाले पल में हाइब्रिड टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत ही समय में अच्छा ग्रोथ करने वाली है। इसके ये एडवांटेजेस हुए। डिसएडवांटेजेस ये है कि इसका कॉस्टिंग भी थोड़ा कंपेयर टू पेट्रोल डीजल कार, इसका कॉस्टिंग भी ज़्यादा रहेगा और ये टेक्नोलॉजी बहुत ही कॉम्प्लेक्स है। इसके लिए इसमें
मेंटेनेंस फ्यूचर में मेंटेनेंस भी ज़्यादा रहेगा, जैसा कि मतलब ये यूज़ एंड थ्रो रहेगा, जैसा कि देयर विल बी नो रिपेयरिंग। अगर आपका कुछ साल बाद इलेक्ट्रिकल फेल्योर रह गया तो वो रिपेयरिंग नहीं होगा, आपको चाहे बैटरी हो या उसका AC-DC कन्वर्टर हो, DC-DC कन्वर्टर हो, उसको निकाल के आपको क्या करना है, रिप्लेस करना है। तो ये सारे फायदे, एडवांटेज, डिसएडवांटेजेस मैंने आपको बताया है। तो दोस्तों थैंक यू वेरी मच, आई होप्स आपने बहुत अच्छा जानकारी लिया। तो आपको क्या लगता है आने वाले पल में जो हाइब्रिड कार है ये बहुत ज़्यादा ग्रोथ होगा या नहीं होगा, लोग इसको पसंद देंगे या नहीं देंगे, आप मुझे कमेंट करके बताइए। थैंक यू वेरी मच।